अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत रिसेसिव पाइड होगोरोमो का पेयर है। प्रॉपर डबल फ्लावर के अंदर है माशाल्लाह। मेल भी डबल फ्लावर में है, फीमेल भी डबल फ्लावर में माशाल्लाह। इस पेयर के अंदर सिर्फ एक छोटा सा फॉल्ट है, वो क्या है कि फ़ीमेल की एक उंगली बाय बर्थ कटी हुई है। ये देखिए, नज़र आ रही होगी आपको। लेकिन वैसे किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ़ीमेल प्रॉपर स्टिक पे बैठती है। रेडी टू फर्स्ट ब्रीड पेयर है और बहुत अच्छे जंबो साइज़ के अंदर पेयर है माशाल्लाह। बहुत अच्छा पेयर है माशाल्लाह। पहली ब्रीड करेगा, बॉन्डेड पेयर है, 100% बॉन्डेड है, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड पेयर है। फीमेल की एक उंगली पैदाइशी तौर पे कटी हुई है या हो सकता है बचपन में कट गई हो। बहुत अच्छा पेयर है माशाल्लाह से। जिस भाई को चाहिए वो रब्ता कर सकता है। डबल फ्लावर, प्रॉपर डबल फ्लावर के अंदर है, क्रंची पैटर्न्स है, बॉन्डेड पेयर है, रिसेसिव पाइड होगोरोमो।